सो हे गाइस, हिडन चैलेंज है, पता लग रहा है भाई। एक यहाँ पर है, एक ये रहा। हाँ देखो, ये पता लग जाता है अगर थोड़ा सा फोकस करके थोड़ा सा टाइम देना पड़ता है, जब दिखेगा। अच्छा, एक बंदे को ले लिया है, तो इसमें बताना है कि 5 बंदे जो हिडन है वो कहाँ कहाँ हैं। ठीक है, तो $10,000 मिलेंगे, 8.5 लाख के आसपास। ओके, एक तो ये रहा, ठीक है, एक इधर है, ये रहा। ओके नाइस, बहुत बढ़िया। एक और है, एक और है, एक और यहाँ पर। बहुत बढ़िया। लाइक शेयर सब्सक्राइब।